बहुत तेज हवा चल रही है एंड हम इधर पार्क में फंस गए हैं। वैसे मज़ा तो आ रहा है, गर्मी लग रही थी इतनी देर से एंड अब सारी गर्मी चली गई है, आँखों में धूल भी जा रही है। बच्चे डर रहे हैं आने से। नहीं मम्मी मैं उड़ जाऊंगा, आज की स्विमिंग भी कैंसिल। ये